तो किसी और का थोड़ी। नहीं बात सुन, मैं जब कभी कभी गेम खेलता हूँ ना तो हमारा दोस्त जो होता है ना ज्यादातर ज्यादा फन होता है ना। आज जब तू खोला है ना तो कसम से तकरीबन जितना भी हमारा दोस्त है ना, जितने भी हमारे साथ खेलते हैं सब खोला है। अभी मैंने एक के साथ गेम लगाया तो मैं निकल गया उससे। मैंने बोला फिर आप नाराज हो जाएगा, फिर जो है ना वो दोबारा दूसरे के साथ एक मिनट की मिले एक उससे निकल गया। वो नेट काम नहीं कर रहा था, पता नहीं क्यों उसकी वजह से। फिर मैंने बोला आपके पास रिप्लाई भेज दे, और अभी था दो तीन बंदे उसको मैंने भेजा तो वो भी आ गया। नहीं मैंने आपको देखा